Hello everyone, Namaskar. This is Astro Neha, an astrology coach and consultant. Today I have come with a very important topic, cold and cough. Winters आ रही हैं, people will suffer more from cold and cough. और कुछ लोगों को cold and cough जाता ही नहीं है. Even like they have to take medicines for cold and cough continuously. तो in that case, I would say उनका मून प्लैनेट चंद्रमा कहीं पीड़ित हो सकता है. उसके लिए अगर वो रेगुलर भोलेनाथ को जल चढ़ाएं, भोलेनाथ की पूजा करें, तो दे कुड गेट अ बिग रिलीफ एंड दे कुड गेट रिड ऑफ मेडिसिन्स एंड नेबुलाइजेशन एंड एवरीथिंग. सो इस तरीके की और टिप्स के लिए काइंडली लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल और यू कैन बुक माई कंसल्टेशन एट www.astroneha.com. टिल देन, धन्यवाद, नमस्कार.